नमस्कार एंड प्रणाम टू ऑल ऑफ यू। अगेन आई एम कमिंग बैक टू माय चैनल असित गवर्नमेंटल गुरु। टुडे आई विल डिस्कस 50 क्विज क्वेश्चंस ऑन आरटीआई एक्ट, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट। सो इन दिस पार्ट आई विल डिस्कस एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस। सो बेसिकली दोज टाइप ऑफ क्वेश्चंस विल बी कमिंग इन द प्रिंसिपल एग्जाम्स in basically in NVS, KVS and Delhi board vice principal exam is there, it is round the corner. So you can get expected questions, definitely I will cover all the part and I will explain everything properly. So my friends, please subscribe my channel, like my channel, share my channel. So your comment is very important one. Always I am trying for my level best. So if you detect any type of drawback or lacuna, please rectify it. So I do not want to waste more time. Now I am going to discuss 50 quiz questions on RTI Act. You see the question number one. Which country first implemented RTI? Four options are there: Lebanon, France, Spain, Sweden. Actually answer is BD, it is Sweden, right? So in 1890, around 1890, first time Sweden implemented RTI Act. So question number one, answer is BD. Question number two, RTI came into force on, four options are there: 12 October 2005, 12 November 2005, 12 January 2005, 12 March 2005. So RTI came into force on 12 October 2005, answer is bit A, right? It is very important one. So answer is 12 October 2005. RTI, right to information, came into force. चलो क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे. Which state in India enacted the RTI Act first? Four options are there: Rajasthan, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka. So which state enacted the right to information act first? It is Tamil Nadu. Answer is bit C. It is also very important one. Clear? Question number three, bit C. Question number four. RTI movement was initiated in Rajasthan by DAS in 1994 to fight against local corruption and exploitation. It is very important one year, 1994. First time right to information movement was initiated in Rajasthan. Isko bhi remember karna hai. In this question, try to remember two things. First one, first time RTI movement was initiated in Rajasthan. In which state first time RTI movement was initiated? And year also 1994. Reason, local corruption and exploitation. Okay, four options are there: trade union, Mazdoor Kisan Shakti Sangathan, Mazdoor Sangathan, Kisan Sangathan. Answer is bit B. It is Mazdoor Kisan Shakti Sangathan in Rajasthan. First time RTI movement was initiated by this organization, Mazdoor Kisan Shakti Sangathan, in 1994, and reason was due to local corruption and exploitation, right? So question number five, it is also very important one. The Right to Information Act replaced as Official Secrets Act 1923, Code of Civil Procedure 1908, Freedom of Information Act 2002, Indian Securities Act 1920. So RTI Act replaced Freedom of Information Act 2002. Answer is bit C. It is very important one. Okay, initially it was Freedom of Information Act 2002 and then RTI Act actually replaced it. Other also Official Secrets Act 1923, it is very important one, try to remember. Code of Civil Procedure 1908, Indian Securities Act 1920. So these options also you try to remember.
So question number 5, answer is bit C. Question number 6. The idea of RTI Act in India was floated by Prime Minister of India. Actually, during which regime, okay, the RTI Act in India was floated? Under the Prime Ministership of whom the RTI Act in India was floated? Four options: Chandrasekhar, Atal Bihari Vajpayee, VP Singh, HD Dev Gowda. So answer is bit C, VP Singh. Basically 1990, okay, when VP Singh was Prime Minister of India, so the idea of RTI Act in India was floated. It is very important one. Answer is bit C. Question number 7. Mention the name of President of India who approved RTI Act in 2005. When RTI Act was approved in 2005, at that time, who was the Honorable President of India? Four options: APJ Abdul Kalam, Pratibha Patil, K.R. Narayanan, Ramnath Kovind. Answer is bit A, APJ Abdul Kalam. Right? Answer is bit A. So, RTI Act approved by the Honorable President of India at that time in 2005, APJ Abdul Kalam. It is also a very important question. Question number 8. Before RTI Act, right to information is a part of fundamental rights under Article 10 of the Constitution. You know that RTI Act replaced Information Act 2002. So before RTI Act, right to information is a part of fundamental rights under Article 10 of the Constitution. Four options are there: 16 subdivision 2, 17 subsection 4, 19 subsection 1A, 18 subsection 1. Answer is bit C. So it is basically Article 19 subsection 1 and bit A. Right? Answer is bit C. It is also a very important one. Clear? Question number 9. RTI empowers every citizen to seek any information from the government, public officers, public authorities, all the above. ये हमको मालूम है, वी नो दैट थ्रू राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट वी आर हैविंग राइट, द पीपल हैविंग राइट टू कलेक्ट इंफॉर्मेशन अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स. ओके, इन एनी टाइम सपोज वी वांट टू नो इन व्हाट वे एक्चुअली द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स आर फंक्शनिंग और एनी टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन ऑल्सो इजिली वी कैन कलेक्ट थ्रू राइट टू इंफॉर्मेशन. So basically, government departments, okay, authentically and very transparently, they must give proper information to the public. So answer is bit D, all of the above: government, public officers, public authorities. So RTI empowers every citizen to seek any information. So हम government से information collect कर सकते हैं, public officers से, public authorities से. ठीक है, जो भी पब्लिक कंसर्न पब्लिक डिपार्टमेंट से हमको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो हम उनसे कलेक्ट कर सकते हैं. आंसर इज बिट डी. राइट? क्वेश्चन नंबर 10. इंफॉर्मेशन व्हिच आर कॉन्फिडेंशियल इन नेचर आर नॉट प्रोवाइडेड टू पब्लिक बाय. ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन है जो इंफॉर्मेशन बहुत कॉन्फिडेंशियल होता है. सम इंफॉर्मेशन आर कॉन्फिडेंशियल वन आर सीक्रेट वन to protect the interest of the country and to protect the interest of the state. So actually these information should not be disclosed, okay, through right to information. So ye jo four options hai: Official Secrets Act 1923, Code of Civil Procedure 1908, Freedom of Information Act 2002, Indian Securities Act 1920. Answer bit A, Official Secrets Act. Okay, 1923. So according to this act, some secret informations
those informations actually basically protect the interest of the country and state. Okay, protect the security of the country and state. Okay, so these informations should not be disclosed through our right to information. So it is Official Secrets Act 1923. Answer is B. A. This is a very important one. Question number 11. It is both important. Under which section right to information is defined? You see, RTI Act Section 2. में बहुत इम्पोर्टेंट जो आई मीन्स कुछ डेफिनेशन को जैसे पब्लिक अथॉरिटी इंफॉर्मेशन राइट टू इंफॉर्मेशन थर्ड पार्टीज इसको डिफाइन किया गया है. तो क्वेश्चन इज अंडर व्हिच सेक्शन राइट टू इंफॉर्मेशन इज डिफाइंड. इट इज सेक्शन 2J. ओके, सेक्शन 2J में राइट टू इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया गया है. क्लियर. जो सेक्शन 2F है वो ओनली इंफॉर्मेशन, ये ओनली इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया है. राइट 2F ओनली इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया गया है. जो सेक्शन 2H है वो पब्लिक अथॉरिटी, राइट, पब्लिक अथॉरिटी को डिफाइन किया गया है 2H में. और सेक्शन जो 2N है वो थर्ड पार्टीज को डिफाइन किया है. राइट, थर्ड पार्टीज को डिफाइन किया है. तो जो सेक्शन 2J है ये करेक्ट आंसर है. तो सेक्शन 2J में राइट टू इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया गया है. ठीक है, और अदर जो है सर 2F को आपको याद रखना है. आप अभी देख लीजिए यहां पर जो सेक्शन 2F है वो इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया है. सेक्शन 2H पब्लिक अथॉरिटी को डिफाइन किया है. सेक्शन 2J डेफिनेशन ऑफ राइट टू इंफॉर्मेशन इसको डिफाइन किया है, राइट टू इंफॉर्मेशन को डिफाइन किया है. सेक्शन 2N जो है वो थर्ड पार्टी, ओके, थर्ड पार्टी को डिफाइन किया है. तो ये जो सेक्शन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है. जो सेक्शन 2 में जो सब सेक्शन है F, H, J एंड N इसको आपको याद रखना है क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आता है. राइट, क्वेश्चन नंबर 12. व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द आरटीआई एक्ट. ये जो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है उसका ऑब्जेक्टिव्स क्या है, किस उद्देश्य के लिए एक्चुअली एक्ट को इनैक्ट किया गया, इस एक्ट को इंप्लीमेंटेड किया गया. फॉर व्हाट रीजन दिस एक्ट वाज इनैक्टेड एंड इंप्लीमेंटेड इन आवर कंट्री. तो फोर ऑप्शंस गिवन: टू एम्पावर द सिटीजंस, to promote transparency and accountability, to contain corruption, to enhance people's participation in democratic process. Okay, ये four options actually correct है. The answer है beat D है. ये बहुत important है. Okay, these are the four objectives of the RTI Act. First one, empower the citizens. So all the citizens actually having right to collect information from the government departments. Okay, any type of information they want to collect from public authority at any time through this act they can collect information. So जो government departments में अभी transparency है, accountability है, क्योंकि authentic information public को देना है, correct information देना है, correct data देना है. ठीक है, तो इसलिए जो सभी government department का जो main agenda है वो transparency and accountability है. Contain corruption, ठीक है, तो बेसिकली जो करप्शन है उसको प्रिवेंट करने के लिए ये एक्ट को लाया गया. बेसिकली दिस एक्ट, ओके, ब्रॉट बाय द गवर्नमेंट ओनली टू प्रिवेंट करप्शन बेसिकली इन द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स. एंड अनदर वन, एनहांस पीपल्स पार्टिसिपेशन इन डेमोक्रेटिक प्रोसेस. चाहे गवर्नमेंट को या ऑटोनोमस बॉडीज और लोकल अथॉरिटीज, इनसे हम कभी भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं. तो ये जो चार फोर ऑब्जेक्टिव्स बहुत इंपॉर्टेंट है. तो आंसर इज बी डी, इसको आपको याद रखना है. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13. हु डू नॉट पे फी टू डिजायर इंफॉर्मेशन अंडर आरटीआई एक्ट. हम जानते हैं कि सपोज यू वांट टू कलेक्ट इंफॉर्मेशन, यू वांट टू अप्लाई एज एन एप्लीकेंट, इफ यू वांट टू अप्लाई थ्रू आरटीआई एक्ट टू कलेक्ट सम इंफॉर्मेशन, देन फी इज ₹10. ओके, पहले डिमांड ड्राफ्ट की पोस्टल ऑर्डर की चेक में था, अभी हम ऑनलाइन में फिलअप कर सकते हैं और
जैसे मोबाइल बैंकिंग, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ठीक है, फोन पे, इसमें हम भी पे कर सकते हैं, ऑनलाइन में हम पे कर सकते हैं। तो ये जो है ₹10, कोई जब भी हम इन्फॉर्मेशन चाहिए, हम RTI एप्लीकेशन हम डालेंगे, व्हेन वी अप्लाई फॉर एनी टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन थ्रू RTI एक्ट, देन मिनिमम फीस ₹10, हम इतना ₹10 हमको जो मिनिमम फी है उसको पे करना है। अरे फी कौन नहीं देगा? क्वेश्चन इज बेसिकली व्हिच सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, ओके, दे डू नॉट पे फी टू डिजायर इन्फॉर्मेशन अंडर RTI एक्ट। फोर ऑप्शन आर देयर: पीपुल बिलो पॉवर्टी लाइन, सोशल एक्टिविस्ट, एम्प्लॉइज ऑफ अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, सोशियली एक्सक्लूडेड पीपल। आंसर इज बीट ए, पीपुल बिलो पॉवर्टी लाइन। आंसर इज बीट ए। जो BPL पीपुल है वो जब भी इंफॉर्मेशन इपिन्स मांगेंगे थ्रू RTI एक्ट, उनको कोई फी देना नहीं पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे अदर जो लोगों के लिए मिनिमम फी क्या है, ₹10 है, और मोड ऑफ पेमेंट जो है अभी डिफरेंट वेज में हम पे कर सकते हैं। इफ यू वांट टू सपोज फिल अप द एप्लीकेशन थ्रू ऑनलाइन, एंड देन आल्सो वी कैन मेक पेमेंट थ्रू ऑनलाइन, लाइक फोन पे और क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड और मोबाइल बैंकिंग, हम इस पे कर सकते हैं, राइट? चलो ठीक, ओके। क्वेश्चन नंबर 13, आंसर इज बी ए। क्वेश्चन नंबर 14, टू हुम द पेमेंट इज मेड फॉर इंफॉर्मेशन थ्रू RTI एक्ट। यदि आप एप्लीकेशन डालेंगे RTI एक्ट में कुछ इंफॉर्मेशन के लिए, तो पेमेंट किसको करना है? ओके, टू हुम द पेमेंट इज मेड फॉर इंफॉर्मेशन थ्रू RTI एक्ट। जो अभी मैं बताया आपको, फी जो है ₹10 पेमेंट करना है, तो किसको पे किया जाएगा? फोर ऑप्शन आर देयर: पेबल टू द कंसर्न पब्लिक अथॉरिटी, पेबल टू द पर्सनल असिस्टेंट ऑफ पब्लिक अथॉरिटी, पेबल टू द अकाउंट्स ऑफिसर ऑफ पब्लिक अथॉरिटी, पेबल टू द कंसर्न ऑफिस ऑफ द पब्लिक अथॉरिटी। तो आंसर इज बीट सी, पेबल टू द अकाउंट्स ऑफिसर ऑफ पब्लिक अथॉरिटी। राइट आंसर इज बीट सी। जो पब्लिक अथॉरिटी, जो कंसर्न पब्लिक अथॉरिटी से हम इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं, ओके, बेसिकली फ्रॉम व्हिच पब्लिक अथॉरिटी इट मीन्स वी नीड इंफॉर्मेशन, देन अकाउंट्स ऑफिसर ऑफ पब्लिक अथॉरिटी जो हम पे करेंगे, ठीक है, जो मिनिमम फी हम पे करेंगे, वो एक्चुअली द पेमेंट मस्ट बी मेड टू द अकाउंट्स ऑफिसर ऑफ पब्लिक अथॉरिटी। राइट आंसर इज बीट सी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 15, एन एप्लीकेंट मेकिंग रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन शाल बी रिक्वायर्ड टू गिव एनी रीजन फॉर रिक्वेस्टिंग द इंफॉर्मेशन। जब भी जब एप्लीकेंट कोई इंफॉर्मेशन मांगता है, क्या वो उसको रीजन देना पड़ता है? भाई एन एप्लीकेंट मेकिंग रिक्वेस्ट, स्टेटमेंट दिया है, क्या स्टेटमेंट ट्रू है, स्टेटमेंट फॉल्स है? कि रीजन ओनली इन केस ऑफ पब्लिक डाटा, ये जो थर्ड ऑप्शन है वो ये बोल रहा है कि यदि हम पब्लिक डाटा, कुछ डाटा मांगेंगे तब हमको रीजन देना पड़ेगा, कि कोई प्रोजेक्ट, जो फोर्थ ऑप्शन है, जब हम कोई पब्लिक प्रोजेक्ट्स के ऊपर डाटा कलेक्ट करना चाहते हैं तब हमको रीजन देना पड़ेगा। मगर एक्चुअली है, व्हेन एन एप्लीकेंट मेकिंग रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन फ्रॉम एनी पब्लिक अथॉरिटी, देन देयर इज नो नीड टू गिव एनी रीजन। ओके, फॉर व्हाट रीजन बेसिकली द कंसर्न एप्लीकेंट एक्चुअली नीड इन्फॉर्मेशन, देर इज नो नीड टू सबमिट सबमिट द रीजन। ये रीजन देना नहीं पड़ेगा, हमको इन्फॉर्मेशन चाहिए, ठीक है, हमको कुछ डाटा चाहिए, हमको कुछ सूचना चाहिए, तो हम अप्लाई करेंगे, हमको रीजन नहीं देना पड़ेगा, ओके, कि किस के लिए हम एक्चुअली इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहते हैं। तो एक्चुअली ये जो दिया है स्टेटमेंट फॉल्स है, ओके, स्टेटमेंट इज फॉल्स वन, आंसर इज बिट बी। हमको ऐसा कोई रीजन देना नहीं पड़ेगा, कोई भी डाटा आप कलेक्ट कर लो, कोई भी इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट करो, इसमें कोई रीजन देना नहीं पड़ेगा कि किस रीजन के वजह से हम जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं। आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन नंबर 16, पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर मस्ट बी गिव इंफॉर्मेशन इन मैक्सिमम डैश ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट। इन एवरी पब्लिक डिपार्टमेंट एक्चुअली पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर इज देयर, ओके, वन इट मीन्स हायर रैंक ऑफिसर मस्ट बी असाइंड दिस ड्यूटी, वन पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर इज देयर, सो मस्ट गिव इंफॉर्मेशन इन मैक्सिमम डैश ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट। ओके, जब वो पब्लिक PIO जब रिसिप्ट किया, रिक्वेस्ट को रिसिप्ट किया इंफॉर्मेशन के लिए, तो कितने दिन के अंदर,
उसको इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा। तो फोर ऑप्शन 15 डेज, 30 डेज, 45 डेज, 60 डेज, एक्चुअली इट इज 30 डेज। ओके, आफ्टर रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट विद इन 30 डेज पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर मस्ट गिव इन्फॉर्मेशन। मगर ये जो 30 डेज काउंट होगा कैसे काउंट होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर वो एप्लीकेशन को रिसीव करेगा, जो एप्लीकेंट का एप्लीकेशन रिसीव करेगा उसी उससे काउंट कर लो आप, 30 डेज के अंदर उसको इन्फॉर्मेशन देना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन नंबर 17, इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू लाइफ एंड लिबर्टी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू लाइफ एंड लिबर्टी शुड बी गिवन इन मैक्सिमम डैश ऑफ द रिसिप्ट ऑफ रिक्वेस्ट। जब लाइफ एंड लिबर्टी के ऊपर कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए और उसके ऊपर रिक्वेस्ट को रिसिप्ट किया गया, जब रिक्वेस्ट को रिसीव किया गया तब कितना आवर्स के अंदर एक्चुअली उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन देना है, बेसिकली लाइफ एंड लिबर्टी। ऑप्शन फोर ऑप्शन गिवन, 24 आवर्स, 36 आवर्स, 48 आवर्स, 60 आवर्स, इट इज 48 आवर्स, आंसर इज बिट सी। तो आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट, लाइफ एंड लिबर्टी के ऊपर सपोज आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो जब पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आपका रिक्वेस्ट को वो रिसीव करेगा 48 आवर्स के अंदर वो इन्फॉर्मेशन देगा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर 18, असिस्टेंट पर्सनल इन APIO, सपोज पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर नहीं है, APIO है, मस्ट गिव इन्फॉर्मेशन इन मैक्सिमम डैश ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट। अभी हम डिस्कस किया पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर जब एप्लीकेंट का रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है तब 30 डेज के अंदर उसको इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा, मगर अभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर नहीं है, असिस्टेंट पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है, तो ही आर सी मस्ट गिव द इन्फॉर्मेशन विद इन 35 डेज, और 5 एडिशनल डेज लिया जाता है, 35 डेज के अंदर वो ओके इन्फॉर्मेशन दे देगा, ठीक है। ये APIO, ये PIO जो पर्सन जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर था वो उसको 30 डेज के अंदर, ठीक है, और असिस्टेंट इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है तो उसको कितना दिन के अंदर देना पड़ेगा, 35 डेज के अंदर देना पड़ेगा, ठीक है, राइट, आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर 19 को चलेंगे, थर्ड पार्टी के ऊपर। थर्ड पार्टी क्या है, एक एग्जांपल देता हूं, सपोज ऐसा कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट चल रहा है तो हमको कुछ कॉन्ट्रैक्टर से डाटा कलेक्ट करना है, सपोज इरिगेशन डिपार्टमेंट, जो एप्लीकेंट, जैसे मैं एप्लीकेंट हूँ, मैं फर्स्ट पार्टी हूँ, मुझे डाटा एक्चुअली इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है कंसर्न डिपार्टमेंट से, ठीक है, सपोज मैं जो बोल रहा हूँ, सपोज इरिगेशन डिपार्टमेंट है, ठीक है, इरिगेशन का डिपार्टमेंट का कोई प्रोजेक्ट चल रहा है, मुझे प्रोजेक्ट के ऊपर इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो मैं फर्स्ट पार्टी हो गया, एप्लीकेंट फर्स्ट पार्टी हो गया, तो इरिगेशन डिपार्टमेंट एक्चुअली ये सेकेंड पार्टी हो गया, तो थर्ड पार्टी क्या है, जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसका कॉन्ट्रैक्टर, जिसको वो प्रोजेक्ट कॉन्ट्रैक्ट के आकार में दिया गया है, वो इरिगेशन प्रोजेक्ट चल रहा है वो कॉन्ट्रैक्टर को दिया गया है, तो मुझे कॉन्ट्रैक्टर से इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो कॉन्ट्रैक्टर थर्ड पार्टी हो गया, तो मुझे इन्फॉर्मेशन किससे चाहिए, ना इरिगेशन डिपार्टमेंट का पब्लिक अथॉरिटी जो है, जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है इरिगेशन डिपार्टमेंट का, समझ में आ गया। तो ये जो थर्ड पार्टी से हम जब आई मीन हम पब्लिक अथॉरिटी को लिखेंगे कि हमको जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो प्रोजेक्ट के ऊपर हमको इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो थर्ड पार्टी हो गया, क्योंकि पब्लिक अथॉरिटी फिर नोटिस भेजेगा कॉन्ट्रैक्टर को, वो प्रोजेक्ट का, वो कॉन्ट्रैक्टर से एक्चुअली, जब पब्लिक अथॉरिटी, आपको याद रखना है, जब पब्लिक अथॉरिटी हमारा रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा 5 डेज के अंदर, कितने दिन के अंदर, 5 डेज के अंदर वो कॉन्ट्रैक्टर को नोटिस इशू करेगा कि हमको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, समझ में आ रहा है। तो ऐसे हमको कितना दिन के अंदर एक्चुअली इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, तो भाई ये था रिलेटेड टू द थर्ड पार्टी, इट इज 40 डेज। पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर मस्ट गिव इन्फॉर्मेशन साउट बिलोंग टू द थर्ड पार्टी इन मैक्सिमम 40 डेज ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट। ओके, क्योंकि वो हमारा रिक्वेस्ट को रिसीव करेगा, जब हमारा रिक्वेस्ट को रिसीव करेगा वो 5 डेज के अंदर वो इमिडिएटली नोटिस भेजेगा। ओके, थर्ड पार्टी मीन्स कॉन्ट्रैक्टर, में जो एग्जांपल दिया कि मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए, ठीक है, तो हम डायरेक्टली थर्ड पार्टी से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली क्या करेंगे, मेरा जो एग्जांपल, मैं इरिगेशन डिपार्टमेंट से हम डाटा कलेक्ट करेंगे,
तो हमारा जो एप्लीकेशन जाएगा इरिगेशन डिपार्टमेंट को जाएगा, और जब हमारा रिक्वेस्ट को उसका पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर रिसीव करेगा तो 5 डेज के अंदर वो नोटिस भेजेगा कॉन्ट्रैक्टर को, थर्ड पार्टी को, और डाटा कलेक्ट करेगा। और हमको जब हमारा रिक्वेस्ट को वो रिसीव किया पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर ऑफ इरिगेशन डिपार्टमेंट, वो 40 डेज के अंदर हमको इन्फॉर्मेशन देगा। तो आपको याद रखना है थर्ड पार्टी केस में 40 डेज। तो बेसिकली पर्सनल इन्फॉर्म नॉर्मली पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर 30 डेज के अंदर ओके इन्फॉर्मेशन देगा। यदि APIO है, असिस्टेंट पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है, वो 35 डेज के अंदर देगा, और रिलेटेड टू थर्ड पार्टी 40 डेज के अंदर हमको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर 20, इन व्हिच केसेस एन एप्लीकेंट हैज ए राइट टू अपील अंडर सेक्शन 19। ये सेक्शन 19 जो है RTI एक्ट, वो अपील के ऊपर है। तो इन व्हिच केसेस एन एप्लीकेंट हैज ए राइट टू अपील, किस केसेस में एक्चुअली एप्लीकेंट वो अपील करेगा, उसका राइट है। तो 3 ऑप्शंस गिवन, एप्लीकेशन इज रिजेक्टेड देन PIO एंड APIO हैव टू गिव सुइटेबल रीजन फॉर रिजेक्शन ऑफ एप्लीकेशन। व्हेन द PIO एंड APIO गिव नो रिप्लाई आफ्टर लैप्स ऑफ टाइम, व्हेन द एप्लीकेंट इज नॉट सेटिस्फाइड विद द रिप्लाई ऑफ द रिक्वेस्ट। ये यहाँ पर क्या है, एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया ओके, एप्लीकेंट का एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया, मगर जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है या असिस्टेंट पब्लिक असिस्टेंट जो पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है उसको रीजन देना पड़ेगा, रिजेक्शन ऑफ एप्लीकेशन ओके रीजन देना पड़ेगा। इस केस में हम अपील कर सकते हैं। लैप्स ऑफ टाइम, जैसे टाइम जो नॉर्मली है PIO हमको 30 डेज के अंदर इन्फॉर्मेशन देगा जब हमारा रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा, और APIO 35 डेज के अंदर देगा, और थर्ड पार्टी 40 डेज के अंदर। वो टाइम लैप्स हो गया मगर हमको इन्फॉर्मेशन नहीं मिला, इस केस में एप्लीकेंट क्या करेगा, अपील करेगा। कि जो थर्ड में क्या है, एप्लीकेंट को तो रिप्लाई दिया गया मगर एप्लीकेंट सेटिस्फाई नहीं है, एप्लीकेंट इज नॉट सेटिस्फाइड विद द रिप्लाई ऑफ द रिक्वेस्ट। ये तीनों केस में वो अपील करेगा ओके, उसका राइट है, एप्लीकेंट का राइट है, वो अपील करेगा। तो आंसर इज बिट डी, तीनों जो है वो केस पूछा है, इन व्हिच केसेस, ये तीनों केसेस में वो एप्लीकेंट अपील करेगा, राइट। आंसर इज बिट डी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 21, वेयर रिक्वेस्ट हैज बीन रिजेक्टेड, द CPIO और SPIO एज द केस में बी शैल कम्युनिकेट टू द पर्सन मेकिंग द रिक्वेस्ट। ओके, रिक्वेस्ट हैज बीन रिजेक्टेड, द सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर एज द केस में बी शैल कम्युनिकेट टू द पर्सन मेकिंग द रिक्वेस्ट। यदि रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया गया, चाहे CPIO सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर, एज द केस में बी शैल कम्युनिकेट टू द पर्सन मेकिंग द रिक्वेस्ट, रीजन्स फॉर सच रिजेक्शन, द पीरियड विद इन विच एन अपील अगेंस्ट सच रिजेक्शन में बी प्रिफर्ड, द पर्टिकुलर्स ऑफ द अपीलेट अथॉरिटी। जब रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, पब्लिक इन्फॉर्मेशन सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर हो कि स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर हो, तो इस केस में उनको रीजन देना पड़ेगा, ये करेक्ट है। और कितना दिन के अंदर अपील करना है वो भी इन्फॉर्म करेंगे अप्लीकेंट को, अप्लीकेंट को मालूम नहीं है। यदि उसका रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया गया, तब CPIO और SPIO सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर, उनको अप्लीकेंट को इन्फॉर्म करना है कि आप जब रिजेक्शन ऑर्डर आपको रिसीव किया जाएगा, आप रिसीव करोगे तो कितना दिन के अंदर आपको अपील करना है और अपेलेट अथॉरिटी कौन है, ये तीनों को इन्फॉर्म करना है, सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर को और स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर को, ठीक है। तीनों करेक्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। यदि CPIO और SPIO रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर देते हैं, तो दे मस्ट गिव द रीजंस फॉर द रिजेक्शन, दे मस्ट इन्फॉर्म टू द एप्लीकेंट कि विद इन हाउ मेनी डेज दे गो फॉर अपील और हु वुड बी द अपेलेट अथॉरिटी, वो एप्लीकेंट को इन्फॉर्म करना है ये तीनों के बारे में, राइट, जब रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आंसर इज बी डी, राइट। क्वेश्चन नंबर 22, अंडर सेक्शन 8 ऑफ RTI एक्ट, आप सेक्शन 8 को फास्ट याद कीजिए। ये बेसिकली जो कुछ ऐसा कॉन्फिडेंशियल मटेरियल है, बेसिकली टू प्रोटेक्ट द सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री, सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, प्रोटेक्ट ऑफ द सोवरेनिटी, प्रोटेक्ट द इंटीग्रिटी ऑफ द कंट्री। तो इस केस में एक्चुअली इन्फॉर्मेशन RTI एक्ट में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, क्योंकि जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है 1923, उसमें क्लियरली मेंशन है। तो
तो कुछ इन्फॉर्मेशन को रिवील नहीं किया जाएगा क्योंकि बहुत सीक्रेट है, उसमें क्या है देश के लिए खतरा है। तो वही दिया है अंडर सेक्शन 8 ऑफ आरटीआई एक्ट, एग्जेम्पशन ऑफ डिस्क्लोजर ऑफ इंफॉर्मेशन अंडर आरटीआई, ये दिया है किस केस में एग्जेम्प्ट होगा, जो डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा इंफॉर्मेशन, नेशनल सिक्योरिटी, स्ट्रेटेजिक, साइंटिफिक एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट, ये करेक्ट है, इस तरीके का इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। इंफॉर्मेशन फॉरबिडन बाय कोर्ट ऑफ लॉ, कोर्ट ऑफ लॉ के हिसाब से एक्चुअली इंफॉर्मेशन को फॉरबिडन किया गया है, इसको किसी को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। ऐसा कुछ ट्रेड सीक्रेट है जो पैटेंट और फॉर्मूला है उसको भी डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। टू प्रोटेक्ट द सोवरेंटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन है उसको भी डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। तो ये चारों करेक्ट है, आंसर इज बी डी, राइट। तो अभी हम देख लेंगे कि किस किस केस में इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। नेशनल सिक्योरिटी, स्ट्रेटेजिक, साइंटिफिक एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट, इस रिलेटेड मैटर में इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। सोवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, इंफॉर्मेशन फॉरबिडन बाय कोर्ट ऑफ लॉ, ट्रेड सीक्रेट, पैटेंट और फॉर्मूला, कमर्शियल कॉन्फिडेंस, ट्रेड सीक्रेट, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, इंफॉर्मेशन द डिस्क्लोजर ऑफ व्हिच वुड एंडेंजर द लाइफ ऑफ फिजिकल सेफ्टी ऑफ एनी पर्सन, पर्सनल इंफॉर्मेशन व्हिच आर नॉट कंसर्न विद द पब्लिक, ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन है जो दोज इंफॉर्मेशन आर नॉट डीलिंग विद द पब्लिक, इंफॉर्मेशन रिसीव फ्रॉम फॉरेन गवर्नमेंट इन कॉन्फिडेंशियल, राइट। और कुछ है इंफॉर्मेशन व्हिच ब्रीच द प्रिविलेज ऑफ पार्लियामेंट, इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू कैबिनेट पेपर, इंफॉर्मेशन व्हिच रिलेटेड टू इन्वेस्टिगेशन, इंफॉर्मेशन व्हिच इज कवर्ड अंडर ऑफिशियल सीक्रेट्स आर 1923। ये सभी इंफॉर्मेशन एक्चुअली सेक्शन 8 में क्लियरली मेंशन है, ये सब इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। सपोज हम आरटीआई इट मीन्स में एप्लीकेशन डालेंगे कुछ इंफॉर्मेशन इसी रिलेटेड में, हमको एक्चुअली इंफॉर्मेशन नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये सेक्शन 8 को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 8 में ये मेंशन किया गया है, ओके, अंडर आरटीआई एक्ट 2005। क्वेश्चन नंबर 23 को चलेंगे, एनी इवेंट हैपेंड डैश बिफोर द डेट ऑन व्हिच एनी रिक्वेस्ट इज मेड शैल बी प्रोवाइडेड टू एनी पर्सन मेकिंग रिक्वेस्ट। जो आरटीआई एक्ट में हम ये बोलते हैं कि पहले ऐसा कुछ घटना घटा है तो कितना साल पहले एक्चुअली वो घटना घटा है जो हम उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं थ्रू आरटीआई एक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑलरेडी द बेसिकली इवेंट एक्चुअली हैपेंड इन पास्ट डेज, बट बिफोर हाउ मेनी ईयर्स, वही क्वेश्चन पूछा है। एनी इवेंट हैपेंड डैश बिफोर द डेट, जिस डेट में आप अप्लाई करना चाहते हो वो एक्चुअली कितने साल पहले वो इवेंट हुआ था और हम उसके ऊपर इंफॉर्मेशन हमको चाहिए अंडर आरटीआई एक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। 4 ऑप्शंस, 5 ईयर्स, 10 ईयर्स, 15 ईयर्स, 20 ईयर्स, एक्चुअली आंसर इज बी डी, इट इज 20 ईयर्स, राइट। तो एनी इवेंट हैपेंड 20 ईयर्स बिफोर द डेट ऑन व्हिच एनी रिक्वेस्ट इज मेड शैल बी प्रोवाइडेड टू एनी पर्सन मेकिंग रिक्वेस्ट, तो आंसर इज बी डी, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 24, ए पब्लिक अथॉरिटी मे अलाउ एक्सेस टू इंफॉर्मेशन इफ पब्लिक इंटरेस्ट इन डिस्क्लोजर आउटवेज द हार्म टू द प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट। हम जानते हैं कि ऐसा कुछ प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट केस में हम डिस्क्लोज नहीं करेंगे इंफॉर्मेशन, वो क्लियरली मेंशन है कि कुछ ऐसा कुछ सीक्रेट मैटर है जो कॉन्फिडेंशियल मैटर है उसको डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, मगर जो पब्लिक अथॉरिटी है वो एक्चुअली चेक करेगा कि इफ पब्लिक इंटरेस्ट इज इन डिस्क्लोजर आउटवे द हार्म टू द प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट, तो कंपेयर किया जाएगा प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट और ये जो पब्लिक इंटरेस्ट डिस्क्लोजर, ये देखा जाएगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है इंफॉर्मेशन, एक्चुअली जो आदमी ये इंफॉर्मेशन मांगा है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके लिए जरूरतमंद है, और प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट आउटवेज द हार्म टू द प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट, ठीक है। तो इस केस में ये ट्रू है, इस केस में एक्चुअली इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा क्योंकि यहां पर देखा गया कि जो पब्लिक को इंफॉर्मेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसर्न पर्सन के लिए इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें तो पब्लिक इंटरेस्ट तो हैम्पर हो रहा है, मगर उससे ज्यादा क्या है ना वो आदमी को ये इंफॉर्मेशन चाहिए, तो ये पब्लिक अथॉरिटी उसको कंपेयर करके देखता है, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो स्टेटमेंट एक्चुअली करेक्ट है, आंसर इज बिट ए, राइट। इस तरीके का क्वेश्चन आपको मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर 25, द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स
शैल होल्ड ऑफिस फॉर सच सच टर्म। आप जानते हो कि जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, ये जो दोनों है, इन दोनों में एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर से वो 10 से ज्यादा नहीं होंगे। कितने से? 10 से, नॉट एक्सीड 10। ओके, 10 से ज्यादा नहीं होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये जो है, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर से, वो कितना साल के लिए वो ऑफिस होल्ड कर सकते हैं? 4 ऑप्शंस आर देयर आज प्रिस्क्राइब बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर 5 years, आज प्रिस्क्राइब बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट और अनटिल दे अटेन द एज ऑफ 65 years, व्हिच एवर इज अर्लियर, 5 years और द एज ऑफ 65, व्हिच एवर इज अर्लियर। आंसर इज बीट सी। ये जो 2019 में अमेंडमेंट हुआ, ये क्लियरली मेंशन किया गया कि एक्चुअली जो सीआईसी है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर तो एक है, और मैं अभी क्या बताया, इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स वो 10 से ज्यादा नहीं है, नॉट एक्सीड 10, अभी बताया नॉट एक्सीड 10, तो वही है सेंट्रल में और स्टेट लेवल में। तो एक्चुअली उनका जो फॉर हाउ मेनी इयर्स दे होल्ड ऑफिस, एक्चुअली वो डिसाइड करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, और एक ऑप्शन है, और अनटिल दे अटेन द एज ऑफ 65 years, व्हिच एवर इज अर्लियर। ओके, ये है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले क्या था, 5 years था, और अभी नहीं है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअली प्रेस्क्राइब करेगा कि कितना इयर्स के लिए वो एक्चुअली सीआईसी और आईसी एक्चुअली वो होल्ड करेंगे ऑफिस, और 65 years से ज्यादा नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर बीट सी है। अभी ये एक अमेंडमेंट है, आरटीए अमेंडमेंट 2019 में एक्चुअली अमेंडमेंट किया गया है, राइट। सो माई फ्रेंड्स, एक्चुअली 50% क्वेश्चन ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड, सो यू गो टू माई प्ले लिस्ट, ऑलरेडी आरटीआई एक्ट के ऊपर मेरा वीडियो पूरा पड़ा है, पूरा ऑल सेक्शंस में डिस्कस कर चुका हूँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, तो आप उसको देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से आप देख लीजिए, मेरा प्ले लिस्ट में है, फिर आप ये 50 क्वेश्चन को कर लीजिए, तो आपको डेफिनेटली क्वेश्चन मिलेगा, चाहे कोई भी डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन और सेक्शन ऑफिसर और ऑफिस सुपरिटेंडेंट और एलडीसी यूडीसी और प्रिंसिपल एग्जाम्स, तो कोई भी एग्जाम आप फेस कर रहे हो, आपको 100% में बोलता हूँ, आप मेरा वो वीडियो देख लीजिए आरटीआई एक्ट का, और ये 50 MCQ क्वेश्चन जो क्विज क्वेश्चन है उसको कर लीजिए, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26, द सैलरीज अलाउंसेस एंड अदर टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ सर्विस ऑफ द सेंट्रल सीआईसी एंड आईसीज, जो सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स, अभी मैं बताया था एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है नॉट एक्सीड 10, मैं बताया, तो उनका सैलरीज अलाउंसेस कौन फिक्स करेगा? डिटरमाइंड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, इक्विवेलेंट टू द चीफ इलेक्शन कमिश्नर इन केस ऑफ सीआईसी एंड इलेक्शन कमिश्नर्स इन केस ऑफ आईसीज, इक्विवेलेंट टू द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट इन केस ऑफ सीआईसी एंड जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट इन केस ऑफ आईसीज, नॉन ऑफ द अबो। आंसर एक्चुअली बीट ए है, पहले जो था वो बी था, पहले क्या था, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर था उसका सैलरी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ समान था, इक्विवेलेंट था, और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स थे उनका जो सैलरी इलेक्शन कमिश्नर्स जो थे उनका सैलरी के साथ इक्विवेलेंट था। तो पहले जो था अमेंडमेंट के पहले, जो 2019 में अमेंडमेंट हुआ, इसके पहले एक्चुअली आंसर बिट बी था, और अमेंडमेंट में अभी जो अमेंडमेंट हुआ एक्चुअली अभी जो डिटरमाइन करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा, चाहे वो स्टेट का कि सेंट्रल का, चाहे चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर ऑफ आई मीन्स सेंट्रल लेवल कि स्टेट लेवल, सिमिलरली इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स ऑफ सेंट्रल लेवल स्टेट लेवल, अभी एक्चुअली बोर्ड डिसाइड कौन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगा। पहले जो था अमेंडमेंट के पहले था वो बीट बी था आंसर, और जो 2019 में सेकेंड अमेंडमेंट ये किया गया, राइट, तो ये आंसर बीट ए है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअली उसका पावर है, डिस्क्रिशनरी पावर है, वो फिक्स करेगा कि क्या सैलरीज अलाउंसेस फिक्स होगा, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स, राइट, तो आंसर इज बीट ए। क्वेश्चन नंबर 27, अभी स्टेट का बात आ गया, द सैलरीज अलाउंसेस एंड अदर टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ सर्विस ऑफ द स्टेट,
स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स। तो मैं अभी बताया, चाहे सेंट्रल हो कि स्टेट हो, जो सैलरी अलाउंसेस एक्चुअली सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स करेगा, अभी मैं बताया था। तो आंसर इज बीटे, चाहे सेंट्रल लेवल हो कि स्टेट लेवल हो। ओके, तो यहां पर स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स के ऊपर पूछा है, क्योंकि हमारा सेंट्रल लेवल में सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है, स्टेट में स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है। तो वहां पर इंफॉर्मेशन कमीशन में एक चीफ होता है और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं वो नॉट एक्सीड 10, मैं बता चुका हूं। तो उनका जो सैलरीज अलाउंसेस की अदर जो टर्म्स एंड कंडीशंस, एक्चुअली कौन फिक्स करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट, चाहे सेंट्रल लेवल में और स्टेट लेवल में। आंसर इज बीटे। क्वेश्चन नंबर 28, अंडर आरटीआई एक्ट रिलेटेड टू थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन, द सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर एज द केस मे बी साल within dash from the receipt of the request give a written notice to such third party। ये third party के ऊपर actually आप देख लीजिए section 11 देख लीजिए, okay, RTI Act का section 11, ये third party के ऊपर। यदि हमको third party से information चाहिए, अभी मैं discuss कर चुका हूँ उसको, तो जब हमारा public authority, जो public information officer है, concerned department का public information officer है, जो जब वो हमारा एप्लीकेशन को रिसीव करेगा, तब क्या करेगा ना, 5 डेज के अंदर वो नोटिस इशू करेगा थर्ड पार्टी को। 5 डेज के अंदर नोटिस इशू करेगा थर्ड पार्टी को कि आप ये इंफॉर्मेशन चाहिए, ठीक है। और हमको कितना दिन के अंदर इंफॉर्मेशन मिल जाएगा थर्ड पार्टी रिलेटेड में? 40 डेज के अंदर। और यहां पर क्वेश्चन पूछा है कि अंडर आरटीआई एक्ट रिलेटेड टू थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन, द सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर एज द केस में बी साल विदिन डैश फ्रॉम द रिसिप्ट ऑफ द रिक्वेस्ट गिव ए रिटन नोटिस टू सच थर्ड पार्टी, तो विद इन 5 डेज, ठीक है। तो जब वो एप्लीकेंट का, जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जब एप्लीकेंट का एप्लीकेशन को रिसीव करेगा, तो 5 डेज के अंदर वो थर्ड पार्टी को नोटिस इशू करेगा, ये इन्फॉर्मेशन एक्चुअली एप्लीकेंट को चाहिए और आपसे। थर्ड पार्टी में एक एग्जाम्पल दे चुका हूँ, ठीक है। आंसर इज बी डे। क्वेश्चन नंबर 29, where a notice is served by the central public information officer or state public information officer to a third party in respect of any information or record or part thereof, the third party shall within dash from the date of receipt of such notice be given the opportunity to make representation against the proposed disclosure। ये बहुत important है। हमको third party information चाहिए, applicant first party है, public authority second party है। तो थर्ड पार्टी जो इनडायरेक्टली पब्लिक अथॉरिटी जिसके साथ डीलिंग कर रहा है, हम उनसे हमको इन्फॉर्मेशन चाहिए। जैसे मैं अभी बताया था, तो थर्ड पार्टी क्या होगा, सपोज कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट चल रहा है, उसका कॉन्ट्रैक्टर थर्ड पार्टी है, हम डायरेक्टली कॉन्ट्रैक्टर से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट नहीं करेंगे, हम पब्लिक अथॉरिटी को मांगेंगे। तो एप्लीकेंट फर्स्ट पार्टी हो गया, पब्लिक अथॉरिटी सेकेंड पार्टी हो गया, कॉन्ट्रैक्टर थर्ड पार्टी हो गया। तो जब हमारा नोटिस रिसीव करेगा पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, तब वो क्या करेगा ना, 5 डेज के अंदर जब हमारा रिक्वेस्ट को रिसीव करेगा, 5 डेज के अंदर नोटिस इशू करेगा थर्ड पार्टी को। और जब नोटिस एक्सेप्ट करेगा, जब नोटिस रिसीव करेगा थर्ड पार्टी, तब उसके पास एक्चुअली अपॉर्चुनिटी है कि वो 10 डेज के अंदर वो रिप्रेजेंटेशन दे सकता है कि ये जो इंफॉर्मेशन चाहिए, मैं ये इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं कर सकता। तो क्यों नहीं इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं कर सकता, वो रीजन के साथ एक्चुअली क्या करेगा, वो 10 डेज के अंदर वो रिप्रेजेंटेशन देगा पब्लिक अथॉरिटी को, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दो चीज यहां पर याद रखना है, हमारा नोटिस जब पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर रिसीव करेगा, 5 डेज के अंदर वो थर्ड पार्टी को नोटिस इशू करेगा कि ये इंफॉर्मेशन दे दो। और जब थर्ड पार्टी नोटिस रिसीव करेगा पब्लिक अथॉरिटी से, उसके लिए क्या है ना, 10 डेज के अंदर ये है, तो 10 डेज के अंदर वो रिप्रेजेंटेशन दे सकता है कि इसी रीजन के वजह से एक्चुअली ये इंफॉर्मेशन को मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता, ठीक है। आंसर इज बिट बी। अच्छे से मैं डिस्कस किया उसको। क्वेश्चन नंबर 30, द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, चाहे स्टेट हो कि सेंट्रल हो, तो जो चीफ साल कंसिस्ट ऑफ डैश चीफ इंफॉर्मेशन, डैश CIC, कितना चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है और कितना इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स है, चाहे सेंट्रल हो कि स्टेट हो, आपको कंफ्यूजन है, चाहे सेंट्रल और स्टेट, ठीक है, आपको कंफ्यूजन नहीं होना है दोनों केस में। तो
ये आंसर है, वान क्या है, वान सीआईसी है, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है वो नॉट एक्सीडिंग, ये दिया है ना, नॉट एक्सीडिंग 10, नॉट एक्सीडिंग 10, ठीक है, 10 से ज्यादा नहीं है, एक चीफ है, वन चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है वो नॉट एक्सीडिंग 10, ठीक है, आंसर इज बी ए, राइट। क्वेश्चन नंबर 31, द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर ऑफ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन शैल बी अपॉइंटेड बाय, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन पूछा है यहां पर, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में सीआईसी और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, जो एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, उनको कौन अपॉइंट करता है? फोर ऑप्शन, प्राइम मिनिस्टर, द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, द प्रेसिडेंट, द प्राइम मिनिस्टर आफ्टर रिकमेंडेशन ऑफ द प्रेसिडेंट। एक्चुअली उनको प्रेसिडेंट, ओके, सीआईसी और चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को ऑनरेबल प्रेसिडेंट एक्चुअली अपॉइंटमेंट देते हैं, ठीक है, शैल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, राइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर इज बी सी। क्वेश्चन नंबर 32, एक कमिटी बनता है, ये वही दिया है, इनकेस ऑफ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ये सेंट्रल के ऊपर है, द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, द सीआईसी एंड आईसीज शैल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, ये देखो शैल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ ए कमिटी, ये कमिटी फॉर्मेशन होता है, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ ए कमिटी एक्चुअली प्रेसिडेंट अपॉइंटेड द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स। तो ये कमिटी में कौन कौन मेंबर है? कमिटी में सेंट्रल लेवल में, ठीक है, ये सेंट्रल के ऊपर पूछा है आपको, देखो सेंट्रल लेवल में प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन है कमिटी का, प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन है, ऑपोजिशन लीडर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, और एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर नॉमिनेटेड बाय द प्राइम मिनिस्टर, एक कमिटी होगा, कमिटी का चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होंगे, और एक मेंबर है लीडर ऑफ ऑपोजिशन ऑफ लोकसभा, ओके, लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन द लोकसभा, कभी कभी राज्यसभा आ जाता है, राज्यसभा नहीं है, लोकसभा, और एक है यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करेंगे, ये कमिटी है, कमिटी का रिकमेंडेशन से प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर को और इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को। तो ये आंसर बी डी हो गया, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, वो कमिटी के ऊपर पूछा है, जो कमिटी में कौन कौन है, समझ में आ गया, ये सेंट्रल लेवल में। चलो क्वेश्चन नंबर 3, वही इंफॉर्मेशन दे दिया गया, और यहां पर जो दिया है, ये जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो अपॉइंटमेंट होंगे ना, ये उनका बैकग्राउंड क्या होगा, बैकग्राउंड क्या है, शैल बी पर्सन्स ऑफ एमिनेंस इन पब्लिक लाइफ, ओके, विथ वाइड नॉलेज एंड एक्सपीरियंस इन लॉ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, सोशल सर्विस, मैनेजमेंट, जर्नलिज्म, मास मीडिया और एडमिनिस्ट्रेशन एंड गवर्नेंस। जो सीआईसी और आईसीज को हम अपॉइंटमेंट देंगे ना, उनका जो बैकग्राउंड होगा ये बेसिकली सोशल सर्विस में, कि लॉ, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कि मैनेजमेंट, कि जर्नलिज्म, मास मीडिया और एडमिनिस्ट्रेशन एंड गवर्नेंस, उसके ऊपर उनका नॉलेज होना चाहिए, उस तरीके का एमिनेंट लोगों को अपॉइंटमेंट किया जाता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पर्सन को आप अच्छे से आप देख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहां पर दे दिया, नेक्स्ट पार्ट और याद कीजिए, द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और एन इंफॉर्मेशन कमिश्नर, क्या उनके लिए प्रोहिबिशन है, शैल नॉट बी ए मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, वो पार्लियामेंट का मेंबर नहीं होना चाहिए, लोकसभा राज्यसभा का, कि स्टेट लेवल में मेंबर ऑफ द लेजिस्लेचर, यूनियन टेरिटोरी, होल्ड एनी अदर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, वो कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट ऐसा कुछ ऑफिस को होल्ड नहीं कर सकते जिनमें उनको प्रॉफिट मिल रहा है, एनी पॉलिटिकल पार्टी के साथ उनका कनेक्शन नहीं होना चाहिए, बिजनेस में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, और एनी कोई भी प्रोफेशन में वो कोई भी प्रोफेशन को परस्यू नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ को आपको याद रखना है, जब सीआईसी जो सीआईसी और आईसीज को अपॉइंटमेंट दिया जाएगा, वो एक्चुअली दे सेट अपार्ट फ्रॉम ऑल दीज एक्टिविटीज, दे मस्ट आइसोलेट और सेग्रीगेट देमसेल्फ फ्रॉम दीज एक्टिविटीज, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। चलो नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 33, वेयर द इंफॉर्मेशन कमिश्नर इज अपॉइंटेड एज द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर इन केस ऑफ बोथ सेंट्रल एंड स्टेट, हिज टर्म ऑफ ऑफिस शैल नॉट बी मोर देन डैश इन एग्रीगेट एज द इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। यहां पर एक बता देता हूं, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनका रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा,
इनका रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा चीफ का, मगर जो आईसीज है इंफॉर्मेशन कमिश्नर से उनका अपॉइंटमेंट होगा, चीफ में अपॉइंटमेंट हो सकता है, क्योंकि एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं वो नॉट एक्सीडिंग 10, तो सीआईसी का रीअपॉइंटमेंट नहीं होगा, आईसीज का रीअपॉइंटमेंट होगा। आईसीज क्या है, वो प्रमोट होके सीआईसी बन सकते हैं। और एग्रीगेट क्या होगा, जो सीआईसी आईसी सीआईसी दोनों का टर्म मिलाकर एग्रीगेट में कितना होना चाहिए, तो दोनों में मिलाकर 5 ईयर्स होना चाहिए। जो आईसीज है इंफॉर्मेशन कमीशन, एक आदमी इंफॉर्मेशन कमिश्नर था और उसका प्रमोशन हो गया सीआईसी को, उसका जो टर्म दोनों में मिलाकर 5 ईयर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो आंसर इज बिट ए, राइट, वही क्वेश्चन पूछा है। चलो क्वेश्चन नंबर 34 को चलेंगे। द स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड द स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर शैल बी अपॉइंटेड बाय द गवर्नर। स्टेट का बात आ गया है यहां पर। स्टेट में जो सीआईसी है और आईसीज है उनका अपॉइंटमेंट कौन करता है, गवर्नर करते हैं, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ ए कमिटी। एक कमिटी होता है जैसे सेंट्रल लेवल में, तो यहां पर भी एक कमिटी होगा, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द कमिटी द ऑनरेबल गवर्नर बेसिकली गिव अपॉइंटमेंट टू द सीआईसी आईसीज इन स्टेट लेवल। तो ये जो कमिटी होगा, कमिट में क्या है, चीफ मिनिस्टर चेयरमैन होंगे भाई, एक लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द लेजिस्लेटिव असेंबली, एक मेंबर रहेगा लेजिस्लेटिव असेंबली में जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, और एक कैबिनेट मिनिस्टर एक्चुअली नॉमिनेटेड बाय द चीफ मिनिस्टर। तीनों करेक्ट है, ऑल द अबव होगा, आंसर बी डी होगा। स्टेट लेवल में जो कमिटी होगा, कमिटी का चेयरमैन चीफ मिनिस्टर है और लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द लेजिस्लेटिव असेंबली, और एक कैबिनेट मिनिस्टर को नॉमिनेट करेंगे चीफ मिनिस्टर। तो कमिटी का रिकमेंडेशन से ऑनरेबल गवर्नर अपॉइंटमेंट देंगे सीआईसी को और आईसीज को स्टेट लेवल में, राइट। आंसर इज बी डी, ऑल द अबव होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 35, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन एज द केस में बी साल व्हाइल इन इंक्वायरिंग इन टू एनी मैटर अंडर दिस सेक्शन हैव द सेम पावर्स आज आर वेस्टेड इन ए डैश। उनका जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है कि स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है, जो वो जब इंक्वायरी करेंगे उनका पावर कैसे रहेगा, क्या क्रिमिनल कोर्ट का पावर रहेगा उनके पास कि सिविल कोर्ट का जैसे पावर रहेगा, ना हाई कोर्ट जैसा पावर रहेगा, ना द कोर्ट ऑफ सेशन जैसा पावर रहेगा। एक्चुअली सिविल कोर्ट का पावर जो है उनके पास वही पावर रहेगा। जो सिविल कोड प्रोसीज्योर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक सिविल कोड प्रोसीज्योर ये हुआ था बेसिकली 1908 में एक कोड को लाया गया था, इसके हिसाब से इस कोड में जो प्रोसीज्योर है उसके हिसाब से बेसिकली सिविल कोड एक्चुअली उसी कोड में जो नियम है चलता है। तो यहाँ पर जब सीआईसी सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन जब कोई भी मैटर को वो अल्टीमेटली इंक्वायरी करेंगे, उनका जो डिस्क्रिशनरी पावर रहेगा वो सिविल कोर्ट का जो पावर है उनके पास वही पावर रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। क्वेश्चन नंबर 36 को चलेंगे। एनी पर्सन हु डज नॉट रिसीव ए डिसीजन विद इन द टाइम और इज अग्रीव्ड बाय डिसीजन ऑफ द सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर और द स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर देन गो फॉर फास्ट अपील। फास्ट अपील क्योंकि जो अपील का स्टेज होता है दो प्रकार का अपील होता है, फास्ट अपील एंड सेकेंड अपील। यहां पर जो क्वेश्चन पूछा है फास्ट अपील, विद इन हाउ मेनी डेज ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द डिसीजन, जब उसको डिसीजन मिलेगा, जो जब इंफॉर्मेशन मिलेगा और वो इंफॉर्मेशन से वो खुशी नहीं है, जो इंफॉर्मेशन उसको मिला वो इंफॉर्मेशन एक्चुअली उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो वो अपील को जाएगा। तो फास्ट अपील जब करेगा कितना दिन के अंदर, जब वो डिसीजन रिसीव करेगा तो उसका कितना दिन के अंदर वो एक्चुअली अपील करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर जो है जो फास्ट अपील है, फास्ट अपील वो 30 डेज के अंदर, मगर आपको याद रखना है ये फास्ट अपील है क्योंकि मैं बताया दो प्रकार का अपील का स्टेज होता है, ठीक है। तो फास्ट जो अपील होगा वो जब डिसीजन रिसीव होगा उसका 30 डेज के अंदर अपील करना है फास्ट अपील केस में, ठीक है। और ये जो अपील होगा किसको अपील किया जाएगा ना, ऑर्डर डिसीजन कौन देगा, अभी पब्लिक अथॉरिटी डिसीजन दिया, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, जो इंफॉर्मेशन ऑफिसर अभी वो डिसीजन दिया उसके ऊपर जो एक हायर रैंक ऑफिसर होगा वो फास्ट अपील का जजमेंट देगा,
okay, the higher rank officer than the public information officer providing decision to the applicant. जो applicant को decision दिया और जिस public authority का order का against में हम appeal करेंगे, जो appellate authority होगा वो एक higher rank officer होगा. तो इट इज हायर, हायर रैंक मीन्स वो, इट मीन्स रैंक इज हायर देन द कंसर्न पब्लिक अथॉरिटी हु हैज गिवन डिसीजन टू अस. तो जो जिसका ऑर्डर अगेंस्ट में हम अपील में जाएंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी कौन होगा यहाँ पर? फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी भाई है इज द हायर रैंक ऑफिसर देन द डिसीजन गिवन बाय द कंसर्न पब्लिक अथॉरिटी. तो फर्स्ट अपील हम कितने दिन के अंदर करेंगे? 30 days के अंदर, राइट. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. 37 यहाँ पर भाई वेयर एन अपील इज प्रिफर्ड थर्ड पार्टी इन्फॉर्मेशन के लिए. वेयर एन अपील इज प्रिफर्ड अगेंस्ट एन ऑर्डर मेड बाय ए सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर और स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर एज द केस में बी अंडर सेक्शन 11 टू डिस्क्लोज थर्ड पार्टी, टू डिस्क्लोज थर्ड पार्टी इन्फॉर्मेशन, द अपील बाय द कंसर्न थर्ड पार्टी शैल बी मेड विद इन डैश फ्रॉम द डेट ऑफ द ऑर्डर. तो थर्ड पार्टी को जब डिसीजन मिला तो वो कितने दिन के अंदर वो एक्चुअली अपील करेगा? वही 30 days के अंदर. थर्ड पार्टी के लिए भी वही 30 days के अंदर, क्योंकि थर्ड पार्टी रिलेटेड जो सेक्शन है वो सेक्शन 11 है, याद रखना है थर्ड पार्टी के ऊपर. और थर्ड पार्टी भी अपील करेगा जिस, जब उसको ऑर्डर मिलेगा, पब्लिक अथॉरिटी का डिसीजन मिलेगा, वो उसका 30 days के अंदर वो अपील करेगा. ठीक है, आंसर इज बी. क्वेश्चन नंबर 38 इज सेकेंड अपील. मैं बताया था जो अपील का स्टेज है, 2 stages है, फर्स्ट अपील, सेकेंड अपील. सेकेंड अपील अगेंस्ट द डिसीजन शैल लाई विथ डैश फ्रॉम द डेट on which the decision should have been made or was actually received with the Central Information Commission or State Information. So, ये बहुत important है. जब हमारा second appeal होगा, वो ultimately central level में Central Information Commission और state level में State Information Commission. तो first appellate authority जो है, वो first appellate authority कौन है ना, who is higher rank than the public authority who has given initial decision. Okay, on whose order actually we go for appeal. जो भी पब्लिक अथॉरिटी ऑर्डर दिया था उसका अगेंस्ट में हम अपील किए, फर्स्ट अपील, तो उससे हायर रैंक ऑफिसर एक्चुअली फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी होगा. तो फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी जो डिसीजन दिया हम उससे सेटिस्फाई नहीं है, तो हम सेकेंड अपील को जाएंगे. तो सेकेंड अपील किसको कहा, किसको जाएगा? तो जो सेकेंड अपेलेट अथॉरिटी है वो सेंट्रल इन्फॉर्मेशन, डायरेक्टली कमीशन को जाएंगे, सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन. जब फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी का ऑर्डर मिलेगा तो कितना दिन के अंदर हम सेकेंड अपील करना है? 90 days के अंदर. फर्स्ट अपील हमको 30 days के अंदर करना है, मगर सेकेंड जो अपील हम करेंगे सीधा डायरेक्टली हम कमीशन को जाएंगे, जो सेकेंड अपील का अपेलेट अथॉरिटी है वो 90 days के अंदर हम करेंगे. जब फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी से हमको डिसीजन मिल गया, तो यहाँ पर क्वेश्चन आता है, जो क्वेश्चन इज रेज्ड, जे हाउ टू काउंट एक्चुअली 90 days. व्हेन वी रिसीव ऑर्डर फ्रॉम द फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी, देन विद इन 90 days वी मस्ट गो फॉर सेकेंड अपील, एंड फॉर सेकेंड अपील वी अप्रोच टू द कमीशन, सेंट्रल लेवल में सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन और स्टेट लेवल में स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन. तो यहां पर आंसर हो गया बी डी, राइट. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था. क्वेश्चन नंबर 39, एन अपील अंडर आरटीआई एक्ट शैल बी डिस्पोज्ड ऑफ विद इन डैश ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द अपील. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. जब अपील किया गया तो वो अपील को कितने, जब अपेलेट अथॉरिटी अपील को एक्सेप्ट किया, अपेलेट अथॉरिटी अपील को एक्सेप्ट किया, तो वो कितना दिन के अंदर अपील को डिस्पोज करेगा? तो अपील को 30 days के अंदर डिस्पोज किया जाएगा, याद रखना है 30 days की 1 month ऐसे देता है, 30 days के अंदर डिस्पोज किया जाएगा. जब अपेलेट अथॉरिटी अपील को रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेगा, उसका 30 days के अंदर वो अपील को डिस्पोज करना है. ओके, अपील के ऊपर डिसीजन देना है, राइट. आंसर इज बी ए, 30 days. क्लियर. क्वेश्चन नंबर 40, एन अपील अंडर आरटीआई एक्ट शैल बी डिस्पोज्ड ऑफ विद इन 30 days ऑफ द रिसिप्ट ऑफ द अपील और विद इन सच एक्सटेंडेड पीरियड नॉट एक्सीडिंग ए टोटल ऑफ डैश फ्रॉम द डेट ऑफ फाइलिंग देयर ऑफ एज द केस मे बी फॉर रीजन्स टू बी रिकॉर्डेड इन राइटिंग. ये अभी हम डिस्कस किया ना, अपील अंडर आरटीआई एक्ट शैल बी डिस्पोज्ड ऑफ. अभी मैं बताया कि जो जब हम अपील करेंगे, जब अपेलेट अथॉरिटी हमारा अपील को एक्सेप्ट करेगा, तब 30 days के अंदर वो उसको डिसीजन देना है. सो विद इन 30 days एक्चुअली द अपील मस्ट बी डिस्पोज्ड ऑफ, मगर उसको एक्सटेंड भी किया जाएगा. कितना, तो मैक्सिमम कितना दिन के अंदर अपील देना है, मगर जो नॉर्मल 30 days है, नॉर्मल 30 days के अंदर एक्चुअली अपील को डिस्पोज किया जाएगा. पर कभी कभी क्या है, अपेलेट अथॉरिटी कुछ ऑथेंटिक रीजन देता है और वो डेज को एक्सटेंड कर देता है,
मैक्सिमम 45 डेज होगा, मगर जब 30 डेज से एक्सटेंड होकर 45 डेज होगा वहां पर रीजन रिकॉर्ड किया जाएगा कि किस रीजन के वजह से अपेलेट अथॉरिटी एक्चुअली 30 डेज के अंदर डिसीजन नहीं दे पाया, मगर मैक्सिमम टोटल जो जाएगा मैक्सिमम 40 डेज से ज्यादा नहीं होगा, अपील को डिस्पोज कर दिया जाएगा। भाई क्वेश्चन पूछा है तो आंसर इज बिट बी, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल जो है अपील को डिस्पोज किया जाएगा 30 डेज, राइट, आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन नंबर 41, द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और द स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन एज द केस मे बी एट द टाइम ऑफ डिसाइडिंग एनी कंप्लेंट और अपील इज ऑफ द ओपिनियन दैट द सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर और द स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर एज द केस मे बी has without any reasonable cause has not furnished the information within the time or malafidly denied the request for information then impose a penalty shall not exceed. तो इंक्वायरी अल्टीमेटली इंक्वायरी कौन करेगा, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, स्टेट लेवल में स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन। सपोज वो इंक्वायरी किसके अगेंस्ट में किए ना, सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर उनके अगेंस्ट में इंक्वायरी करेगा कमीशन, सीपीआईओ स्टेट लेवल में एसपीआईओ, राइट, सेंट्रल सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ओके, सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर के अगेंस्ट में इंक्वायरी करेगा और जो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन है वो स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन कमीशनर के ऊपर इंक्वायरी करेगा। तो जब इंक्वायरी में अल्टीमेटली डिसीजन आया कि हाँ वो नोइंगली एक्चुअली वो जो इंफॉर्मेशन दे दिए वो इंफॉर्मेशन गलत था, मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन दे दिए कि वो टाइमली एक्चुअली इंफॉर्मेशन नहीं दिए, जो टाइम लिमिट है 30 डेज है पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर को और एपीआई के लिए 35 डेज है, थर्ड पार्टी केस में 40 डेज है, तो इस केस में सपोज वो डिटेक्ट किए कि उनका फॉल्ट है, सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर स्टेट लेवल में स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर का फॉल्ट है, तब उनके ऊपर फाइन इंपोज किया जाएगा मैक्सिमम कितना, तो मैक्सिमम फाइन जो होगा वो 25,000 होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा, याद रखना है, क्योंकि अभी इंक्वायरी में एक्चुअली फॉल्ट था सीपीआईओ का और एसपीआईओ का कि कमीशन उसको अल्टीमेटली डिस्क्लोज किया कि उनका फॉल्ट से एक्चुअली प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं मिला एप्लीकेंट को, तो उनके ऊपर क्या करेगा कमीशन, एक पेनल्टी डालेगा, तो पेनल्टी 25,000 से ज्यादा नहीं होगा, पर डे पेनल्टी 250 रुपीज होगा, याद रखना है पर डे पेनल्टी 250 रुपीज होगा, ओके, और मैक्सिमम 25,000 से ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42, अंडर विच सेक्शन पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ सेंट्रल एंड स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन आर डिफाइंड। आरटीआई एक्ट में जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का जो पावर्स और फंक्शंस को डिफाइन किया गया है वो अंडर विच सेक्शन, इट इज अंडर सेक्शन 18, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 18 जो है उसमें क्या है जो पावर्स फंक्शंस है सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का कि स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का उसको डिफाइन किया गया है, आंसर इज बी डी। क्वेश्चन नंबर 43, द स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड द स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड द स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स शैल बी अपॉइंटेड बाय द डैश ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी, स्टेट लेवल में अपॉइंटेड बाय द गवर्नर, मैं अभी बताया था इसको डिस्कस कर चुका हूँ, अपॉइंटेड बाय द गवर्नर ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी, यहाँ पर वही है जो स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन एक है और ये है क्या है नॉट एक्सीडिंग 10, जो स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर है वो नॉट एक्सीडिंग 10, उनका जो अपॉइंटमेंट होता है गवर्नर अपॉइंटमेंट करते हैं मोर आफ्टर द रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी, कमिटी में बताया था जो चीफ मिनिस्टर वो एक्चुअली चेयरमैन है, अपोजिशन लीडर ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली, ओके, और एक कैबिनेट मिनिस्टर को अपॉइंटमेंट देते हैं चीफ मिनिस्टर, ये कमिटी का रिकमेंडेशन से ऑनरेबल गवर्नर अपॉइंटमेंट देंगे स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स को, ठीक है, आंसर इज बिट बी। 44, द फी हैज बीन प्रिस्क्राइब्ड फॉर प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन थ्रू डैश पर डिस्केट और फ्लॉपी, आपको कोई इंफॉर्मेशन सपोज डिस्केट और फ्लॉपी में चाहिए इंफॉर्मेशन तो आपको कितना फी देना पड़ेगा, नॉर्मल फी तो 10 रुपीज है, आप जब अप्लाई करेंगे 10 रुपीज देना पड़ेगा, मगर जो बीपीएल पीपल है बिलो पॉवर्टी लाइन पीपल है उनको कोई फी देना नहीं पड़ेगा, इसको मैं डिस्कस कर चुका हूं, मगर आपको फ्लॉपी से और डिस्केट से आपको सपोज चाहिए आपको इंफॉर्मेशन तो आपको ₹50 फी देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा ₹50 देना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 को चलेंगे, फी चार्ज फॉर इंस्पेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स, सपोज आप डायरेक्टली जाकर रिकॉर्ड को इंस्पेक्ट करोगे पर आवर तो
तो पर आवर आपको कितना चार्ज लगेगा? आरटीआई एक्ट के अंदर आप डायरेक्टली डिपार्टमेंट को जाओगे और रिकॉर्ड को इंस्पेक्ट करोगे, तब पर आवर आपको कितना चार्ज लगेगा? ₹5 पर आवर आपको ₹5 लगेगा, मगर फास्ट आवर में कोई चार्ज नहीं लगेगा। फास्ट आवर जो है वो जीरो चार्ज लगेगा फास्ट आवर, देन नेक्स्ट जो सेकेंड आवर थर्ड आवर, तो एवरी आवर में ₹5 चार्ज लगेगा यदि आप डायरेक्ट जाकर डिपार्टमेंट में रिकॉर्ड को इंस्पेक्ट करते हो, राइट? तो आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन नंबर 46, अंडर विच सेक्शन ऑफ आरटीआई एक्ट ओब्लिगेशन ऑफ पब्लिक अथॉरिटीज आर डिफाइंड? ओब्लिगेशन ऑफ पब्लिक अथॉरिटी सेक्शन 4 में है। ओके, सेक्शन 4 में ओब्लिगेशन ऑफ पब्लिक अथॉरिटीज क्लियरली दिया गया है कि पब्लिक अथॉरिटीज का रोल क्या है। ऐसा कुछ कॉमन इन्फॉर्मेशन से वो पब्लिक अथॉरिटीज उसको डिस्प्ले कर देना चाहिए, तो डिस्प्ले कर देने से क्या है, लोग नहीं पूछेंगे थ्रू आरटीआई, वो इन्फॉर्मेशन उनको नहीं चाहिए। तो ऐसा कुछ कॉमन इन्फॉर्मेशन से जो दोज इन्फॉर्मेशन एक्चुअली वेरी कॉमन इन्फॉर्मेशन, दोज इन्फॉर्मेशन बेसिकली डीलिंग विद द पब्लिक, दोज इन्फॉर्मेशन एक्चुअली नीड बाय द पीपल, दीज इन्फॉर्मेशन शुड बी डिस्क्लोज बाय द पब्लिक अथॉरिटीज। ओके, और उनको देना इन्फॉर्मेशन है, कोई एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन चाहता है तो कितना दिन के अंदर उनको इन्फॉर्मेशन देना है। ओके, पब्लिक अथॉरिटीज मस्ट नो दैट दे शुड नॉट गिव एनी मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन, दे मस्ट गिव ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन, दे मस्ट गिव इन्फॉर्मेशन विद इन प्रॉपर टाइम पीरियड, ओके, दे मस्ट गिव अप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन। तो ये जो ऑब्लिगेशन है ये सेक्शन 4 जो आरटीआई एक्ट का सेक्शन 4 में क्लियरली मेंशन है। आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर 47, फी चार्ज फॉर इंस्पेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स इन फास्ट आवर। अभी मैं बताया था यदि आप डायरेक्ट डिपार्टमेंट जाकर रिकॉर्ड्स को इंस्पेक्ट करते हो, कंसर्न डिपार्टमेंट को जाकर रिकॉर्ड्स को इंस्पेक्ट करते हो, फास्ट आवर में नो फी, फास्ट आवर में नो फी, और जो नेक्स्ट आवर आएगा एवरी आवर में आपको ₹5 देना पड़ेगा, मगर फास्ट आवर में कोई फी नहीं है। आंसर इज बिट डी। 48, अंडर आरटीआई एक्ट व्हिच इन्फॉर्मेशन शुड बी गिवन इन मैक्सिमम 48 आवर्स ऑफ द रिसिप्ट ऑफ रिक्वेस्ट। ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन है जो पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर को 48 आवर्स के अंदर देना है। कितना आवर्स के अंदर देना है? 48 आवर्स के अंदर देना है। मैं बताया था लाइफ एंड लिबर्टी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, लाइफ एंड लिबर्टी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर 48 आवर्स के अंदर देना है, राइट? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं डिस्कस किया था इनिशियली। 49, अंडर विच सेक्शन ऑफ आरटीआई एक्ट अपील कैन बी मेड अगेंस्ट द ऑर्डर ऑफ पब्लिक अथॉरिटी। जो पब्लिक अथॉरिटी का जो ऑर्डर है उसमें हम सेटिस्फाई नहीं है तब हम अपील करेंगे, तो ये कौन सा सेक्शन में है इसको मैं बता चुका हूं, सेक्शन 19 में क्लियरली मेंशन है कि हम पब्लिक अथॉरिटी का ऑर्डर से सेटिस्फाई नहीं है तब हम अपील जाएंगे, टू स्टेजेस, फर्स्ट स्टेज में जाएंगे, ओके, फर्स्ट स्टेज अपील करेंगे, और यहां पर अपेलेट जो सेक्शन 19 आंसर होगा, जो फर्स्ट अपेलेट अथॉरिटी होगा हायर रैंक देन द पब्लिक अथॉरिटी, और जो सेकेंड अपेलेट अथॉरिटी होगा वो डायरेक्टली कमीशन होगा, इसको मैं डिस्कस कर चुका हूं। और लास्ट क्वेश्चन आज का है, ये जो अमेंडमेंट हुआ था अंडर आरटीआई अमेंडमेंट 2019, व्हिच स्टेटमेंट्स आर ट्रू। यहां पर कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, यहां पर हम देखेंगे कौन सा स्टेटमेंट एक्चुअली ट्रू है, ठीक है, व्हिच स्टेटमेंट इट इज ट्रू। ओके, द चीफ इंफॉर्मेशन, फर्स्ट है, द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर शैल होल्ड ऑफिस फॉर सच टर्म आज प्रेस्क्राइब्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट और अंटिल दे अटेन द एज ऑफ 65 इयर्स व्हिच एवर इज अर्लियर। ये करेक्ट है। अभी जो सीआईसी और आईसीज का अपॉइंटमेंट होगा सेंट्रल लेवल में स्टेट लेवल में, दोनों लेवल में सेंट्रल गवर्नमेंट एक्चुअली प्रेस्क्राइब करेगा और अटेन द एज ऑफ 65 इयर्स व्हिच एवर इज अर्लियर, इसको मैं डिस्कस कर चुका हूं, ये करेक्ट है। सैलरीज अलाउंसेस सेकेंड क्या है, सैलरीज अलाउंसेस जो है उसको कौन फिक्स करेगा, भाई चाहे स्टेट हो कि सेंट्रल हो, उसको सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगा, नो पॉज, स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करेगा, चाहे स्टेट लेवल में हो कि सेंट्रल लेवल में हो, जो सैलरीज अलाउंसेस रहेगा इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स का, उनका सैलरी सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगा, स्टेट नहीं। आप बोलेंगे कि जो स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स उनका भी सैलरी अलाउंसेस कौन डिसाइड करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, ये भी ठीक है ये स्टेटमेंट। अच्छा चलो थर्ड स्टेटमेंट को चलेंगे, बिल हैज रिमूव द प्रोविजंस रिलेटेड टू द सैलरीज ऑफ सीआईसी एंड आईसीज विल बी डिडक्टेड बाय एन अमाउंट इक्वल टू द पेंशन और रिटायरमेंट बेनिफिट्स बीइंग रिसीव्ड बाय देम इफ एनी। पहले क्या था, सपोज एक एग्जांपल देता हूं, अभी सपोज एक पर्सन को 40,000 पेंशन मिल रहा है,
अभी रिटायरमेंट के बाद वो आईसी बना, इंफॉर्मेशन कमिश्नर बना। उसका सैलरी अभी 80,000 है। पहले क्या था, उसको जितना पेंशन मिल रहा था उसको इसको डेबिट कर, उसको डेबिट करके उसको जो सैलरी मिलता था कितना, 40,000। ये था रूल, पहले ये रूल था। मगर अभी जो अमेंडमेंट आ गया 2019 में, ये नहीं है। अभी उसका सैलरी फिक्स हुआ 80,000, उसको 80,000 मिलेगा और पेंशन एज यूजल मिलेगा। पहले क्या था, उसको पेंशन मिल रहा है 40,000, मेरा एग्जाम्पल में पेंशन मिल रहा है 40,000, अभी उसका सैलरी फिक्स हुआ 80,000, तो उसको 40,000 मिलेगा, क्योंकि जितना पेंशन अमाउंट है उसको डेबिट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर जो है देखिए, बेसिकली थर्ड इन्फॉर्मेशन क्या है, वो बिल को रिमूव कर दिया गया, क्योंकि अभी जितना जो पेंशन मिल रहा है मिल रहा है, अभी जो सैलरी फिक्स हुआ वो सैलरी भी मिलेगा। तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ये आज का 50 क्वेश्चन था। मैं अभी बता चुका हूँ कि मेरा प्लेलिस्ट में ऑलरेडी आरटीआई एक्ट के ऊपर वीडियो है, उसको आप देख लीजिए और ये 50 क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ से बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। सो माई फ्रेंड्स, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई चैनल एंड शेयर माई चैनल। एनी मिस्टेक इज देयर प्लीज रेक्टिफाई मी पर्सनल। वो पहले क्या था, थोड़ा मैं बता दिया, पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऑफिसर नहीं है वो, पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है। ठीक है, इसको थोड़ा आप रेक्टिफाई करेंगे, और कोई मिस्टेक है आपको रेक्टिफाई करेंगे, क्योंकि जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए बना रहा हूँ। तो ठीक है, आज इतना ही है। अगेन नमस्कार एंड प्रणाम टू ऑल ऑफ यू।